हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आई वेलकम यू ऑल एट क्रैक ग्रेड बी। जैसा आप सभी लोगों को पता है, रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2019 एंड 20 को लॉन्च किया है। सो वी विल डिस्कस सम इम्पॉर्टेंट हाइलाइट्स ऑफ दिस परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स इन दिस वीडियो लेक्चर। बिफोर मूविंग अहेड, आई वुड लाइक टू इन्फॉर्म यू दैट We are providing a NABARD grade A course only at ₹2499, and in this course we are providing you economic and social issues including their static part, ARD sections, static part, and we are covering government schemes from the ministry websites, ESI current affairs, and we are taking this current affairs from the PIB websites and Yojana and Kurukshetra and all important and reports. So we can say that the index and reports we are focusing on, and today in this lecture we are also covering one part of this total course, agriculture statistics and from the official website of ministry and agriculture or RBI and NABARD grey ki websites ke jo circulars hain unko bhi. Moreover friends, we are providing 5 ESI and ARD mock tests for phase 1 and phase 2 It means you are getting total 10 mock tests, 5 for this phase 1 exam and 5 for this phase 2 exam. So friends, let's start with what is the performance grading index. Actually, we know that we are the citizen of India, and India has a very vast education system, one of the largest education system. Like we have 15 lakhs of schools, 97 lakhs of teachers, and we have the different students from the various socio-economic background, and the strength of the student is 25 crore. So you can imagine, you can say that India has a vast infrastructure of schools, teachers and students, and we can say that if India wants to perform, India want to improve their education system, so it is a very big system, और ये बहुत बड़ा system है जिसको handle करना quality wise, quantity wise is very difficult. So first of all, मैं आपको एक चीज बताता हूँ कि इसकी history क्या है. History के लिए आप एक चीज देखिए, Department of School Education and Literacy, it is the part of the Ministry of Education and we all know that there are various schemes launched by this Department of School Education and Literacy, and moreover we all have heard about the Right to Education Act 2009. According to this act, the person between the age 16 to 14 years, the government will provide the education and all the necessary things to the person, to the child who is between 6 to 14 years. But kya aapko lagta hai, do you think that this system is sufficient for improvement of our education system in India? I will say no. So by keeping in mind this, Department of Education, School Education and Literacy, which comes under the Ministry of Education, has launched the Performance Grading Index. And what is the motive of launching this Performance Grading Index? To catalyze the transformational change in the field of school education. This catalyzed word means, for example, if we compare these two states, UP and Tamil Nadu, then Tamil Nadu is doing something for their infrastructure in their school. So UP can learn from this system. So we can say that if Tamil Nadu is performing well in its infrastructure, in governance and in teachers education, so UP can learn from this process, and by learning this process you are catalyzing this education system is working in India. So we can say in short, you are doing transformational change in the field of
education system in India. Moreover, this is the third edition which was launched in 2021, and they have taken reference of 2019 and 20. But before that, second and first edition also launched in 2020 and 2019 respectively by taking reference of year 2017-18, 2018-19. So this is the third edition. We will talk about this edition in this video. Friends, आपको यहां से क्लियर हो गया होगा कि परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स को लाया क्यों गया, बावजूद इसके कि इतनी सारी स्कीम्स जो है वो गवर्नमेंट ने ऑलरेडी लॉन्च की हुई है. तो वी कैन से दैट इन अ नटशेल, वी कैन से दैट इट इज अ कंपैरिजन ऑफ द डिफरेंट स्टेट्स जो कि अपने एजुकेशन सिस्टम पर अलग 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 तरीके से काम कर रहे हैं, और अलग अलग स्टेट जो है, अलग अलग स्टेट अपने जो मॉडल्स तैयार कर रहा है स्कूल्स के, उनसे कुछ चीजें सीख सकता है और अपने यहाँ इम्प्लीमेंट कर सकता है. दिस इज द मेन मोटिव. और फिर दूसरा मोटिव ये भी है कि स्टेट्स को उनके बारे में पता चलेगा कि आपकी कमी कहाँ पर है और कहाँ पर आप इन सब चीजों को इम्प्रूव कर सकते हैं. तो इम्प्रूवमेंट एंड द कम्पिटिटिव नेचर इज द मेन मोटिव ऑफ दिस परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स. फ्रेंड, इसमें देखिए टोटल पैरामीटर्स, देखिए किसी भी ग्रेडिंग सिस्टम को, किसी भी कंपेरिजन सिस्टम को आप देखेंगे तो उसके कुछ पैरामीटर्स होते हैं जिस पर वो काम करता है. तो देर आर टोटल 70 पैरामीटर्स जिस पर इस परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स को तैयार किया गया है, जिसमें से 54 और 16 को मैंने यहाँ डिवाइड किया है. 54 को क्यों डिवाइड किया है, क्योंकि 54 को तैयार करने के लिए जो डेटा इस डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन एंड लर्निंग ने लिया है, वो लिया है स्कूल से. एक पोर्टल आपको पता होगा शगुन, वहां से कुछ डेटा दे हैव एक्वायर्ड, एंड UDISE प्लस से कुछ डेटा लिया है. मिड डे मील स्कीम जो है गवर्नमेंट ने चला रखी है, दे हैव टेकन सम डेटा फ्रॉम द मिड डे मील स्कीम ऑल्सो. मोर ओवर ये 16 पैरामीटर्स दे हैव टेकन, आप सबको पता होगा, यू वेल नो दैट नेशनल अचीवमेंट सर्वे जो कि NCERT कंडक्ट करता है. तो PGI इंडेक्स में जो 3 PGI इंडेक्स हैं, उन्होंने 2017, 18 और 19 में इससे भी डेटा लिया है. तो ये आपको मैंने अलग अलग बता दिया, टोटल 17 पैरामीटर्स कवर्ड, आउट ऑफ देम 54 इज कवर्ड बाय दिस स्कूल पोर्टल ऑफ शगुन, UDISE प्लस एंड मिड डे मील स्कीम, एंड 16 पैरामीटर्स इज कवर्ड बाय द नेशनल अचीवमेंट सर्वे टेकन बाय द टेकन फ्रॉम कंडक्टेड बाय द नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन रिसर्च. नाउ अब व्हाट इज द मेथोडोलॉजी दे आर यूजिंग. देर आर टू कैटेगरीज जिस पर ये इंडिकेटर्स को काउंट करते हैं. द फर्स्ट इज द आउटकम्स, द सेकेंड इज द गवर्नेंस एंड मैनेजमेंट. और इस टोटल वेटेज जो इस PGI इंडेक्स के अंदर दी जाती है वो 1000 पॉइंट्स के अंदर से दी जाती है. तो टोटल इंडिकेटर्स कितने हैं, देर आर टोटल 70 इंडिकेटर्स हैविंग एन असाइंड वेटेज ऑफ आइदर 10 or 20 पॉइंट्स. अब इस चीज को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो. देखिए यहां पर क्या है, एक चीज समझिए. अगर मैं कहूं कि जो आउटकम है, आउटकम को अगर मैं यहां पे वो करता हूं, काउंट करता हूं, तो आउटकम्स के अंदर अगर मैं मानूं कि इसका एक जो इंडिकेटर है वो है लर्निंग आउटकम्स एंड क्वालिटी, तो आप देखेंगे इस डोमेन के अंदर कौन कौन से इंडिकेटर्स आ सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कहूं कि परसेंट ऑफ एलिमेंट्री स्कूल विच हैव डिस्प्लेड क्लास वाइज लर्निंग आउटकम्स, अगर मैं कहूं कि एवरेज लैंग्वेज स्कोर इन क्लास 3 ऑफ गवर्नमेंट स्कूल्स, एवरेज लैंग्वेज स्कोर्स इन क्लास 5 ऑफ गवर्नमेंट स्कूल्स, क्लास 8 ऑफ गवर्नमेंट स्कूल्स, तो ये लर्निंग आउटकम्स जो हैं वो कहाँ से मिलेंगे. या तो ये मिल जाएंगे शगुन पोर्टल से, आप शगुन पोर्टल पे विजिट करेंगे तो इस तरह के आउटकम्स आपको मिल जाएंगे, या फिर NAS से मिल जाएंगे. तो उनके आउटकम के बेसिस पर कुछ वेटेज दिया आपने, कितना वेटेज दिया, मैक्सिमम वेटेज है 20, ये है मैक्सिमम वेटेज.
और ये क्या है जो मैंने आपको 1000 बताए पॉइंट्स, उसके हिसाब से वेटेज है ये 20 किसके लिए कि परसेंट ऑफ एलिमेंट्री स्कूल विच हैव डिस्प्लेड क्लास वाइज लर्निंग आउटकम। तो इस तरह के कई सारे इंडिकेटर्स हैं किसके अंदर, लर्निंग एंड आउटकम्स क्वालिटी के अंदर, और ये किसके अंदर आता है जो आउटकम्स मैंने आपको बताया पहले। तो इस तरह के वेटेज लेंगे 20 20 20, कई तरह के वेटेज आपको मिलेंगे, तो उन वेटेज से आपका ये टोटल इंडेक्स कवर होता है। अब यहाँ पे आके समझते हैं, आउटकम्स के मैंने आपको अंदर समझा दिया, ऐसा ही वेटेज गवर्नेंस एंड मैनेजमेंट के अंदर दिया होगा। तो फ्रेंड्स आपको एक चीज और मैं बताता हूँ, यहाँ से देखिए, अगर मैं टोटल इंडिकेटर और सम इंडिकेटर की बात करूं तो ये है 96, यानी कि जो टोटल 70 इंडिकेटर्स हैं, जिसमें से मैंने आपको बताया कि आउटकम के अंदर लर्निंग एंड क्वालिटी वाइज आउटकम्स की बात मैंने की, उसके बाद अगर मैं टोटल काउंट करता हूं इंक्लूडिंग सब इंडिकेटर्स, तो ये टोटल वैल्यू हो जाएगी 96। अब एक चीज आप देखिए यहां से कि अगर मुझे कोई वेटेज देनी है तो वेटेज कैसी होगी कि किसी भी जो एक इंडिकेटर है उसको डिवाइड किया गया है 10 ग्रुप के अंदर, 10 ग्रुप में से उसको 1 to 10, 11 to 10 एंड सो अपॉन 91 से 100 के अंदर उसको कुछ वेटेज दी गई है। तो ये बहुत ही अंदर वाली चीज होगी, आप सिंपल याद रखें कि 1000 जो पीजीआई में टोटल स्कोर अचीव हुआ है वो डिफरेंट डिफरेंट इंडिकेटर्स हैं जिनको 20 और 10 के पार्ट्स में बांटा गया है, और वो जाके लास्ट में 1000 में से स्कोर दिया गया हर स्टेट को। फॉर एग्जाम्पल अगर ये वेटेज है, मान लीजिए यहाँ पे अ स्टेट विच हैज अचीव 91% ऑफ द बेंचमार्क ऑन इंडिकेटर विल गेट मैक्सिमम पॉइंट, यानी कि 10 और 20 के बीच में उसको स्कोर मिल जाएगा। अब ये 91% कैसे होगा, वो उनको सब कैटेगराइज किया गया इसमें। अब एक आगे से आपको ये चीजें और क्लियर होगी, अगर मान लो मैं कहता हूँ आउटकम्स है, तो आउटकम्स में मैं देख रहा हूँ कि चार डोमेन में इसको डिवाइड किया गया है, लर्निंग आउटकम्स एंड क्वालिटी में जिसको उसने टोटल वेटेज दिया है 180, उसके बाद उसने एक्सेस दिया है, एक्सेस को उसने वेटेज दी है, जो पॉइंट दिए हैं वो 80 दिए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड फैसिलिटीज को 150 दिए हैं, और इक्विटी को दिए हैं 230। अगर आप इसको काउंट करेंगे तो आउटकम्स जो है उसका टोटल वेटेज हो जाएगा 640। अब जैसे एक्सेस है, एक्सेस में क्या क्या आ सकता है, एडजस्टमेंट नेट एनरोलमेंट रेशियो ऑफ एलिमेंट्री लेवल एज पर द एज ऑफ स्टेट यूटीज, इसके अंदर एक ये कैटेगरी है, पर एंट्री एज ऑफ द स्टेट यूटीज, रिटेंशन रेट एट प्राइमरी लेवल, तो ये एक्सेस में आता है। इंफ्रास्ट्रक्चर में आपको पता ही होगा कि अगर इंफ्रास्ट्रक्चर में बात करेंगे तो परसेंटेज ऑफ सेकेंडरी स्कूल हैविंग लैब फैसिलिटी, कंप्यूटर लैब, परसेंटेज ऑफ प्राइमरी स्कूल प्रोवाइड अ ग्रेडेड सप्लीमेंट्री मटेरियल, एंड जस्ट लाइक द मिड डे मील स्कीम सर्व, कितने स्कूल में मिड डे मील स्कीम सर्व की गई है। तो ये इस तरह के आउटकम्स हैं जिन पर ये काम किया गया है। अगर मैं इक्विटी की बात करूँ तो इक्विटी में आपको वर्ड से समझ में आ रहा होगा कि लैंग्वेज में है तो कितने कैटेगरी के बच्चे हैं जो उनको लैंग्वेज अच्छे से आती है, मैथमेटिक्स में कितने लोग, कितने जो SC और ST कैटेगरी के बच्चे हैं उनकी मैथमेटिक्स कितनी अच्छी है, तो ये आउटकम्स आप यहाँ से देख सकते हैं। अगर इसके बाद देखते हैं दोस्तों, अगर मैं बात करूँ जो सेकेंड डोमेन था गवर्नेंस एंड मैनेजमेंट, तो उसमें गवर्नेंस प्रोसेस होती है। गवर्नेंस प्रोसेस में आप क्या क्या ले सकते हैं, देखिए गवर्नेंस प्रोसेस में है चिल्ड्रन हुज यूनिक ID इज सीडेड इन SDMIS, टीचर्स हुज यूनिक ID इज सीडेड इन एनी, तो गवर्नेंस से रिलेटेड जो जो चीजें आ सकती हैं वो छोटी छोटी चीजें इसमें काउंट होंगी। परसेंट ऑफ स्कूल एलिमेंट्री लेवल डिस्प्लेइंग अ फोटो ऑफ एलिमेंट्री टीचर फॉर गवर्नमेंट एंड एडेड स्कूल्स, तो गवर्नेंस से रिलेटेड जितनी चीजें होंगी वो इसके अंदर काउंट की गई हैं, और जिसकी वेटेज दी गई है 360। ये दोस्तों 360 है, 360 और 640 जो मैंने आपको बताया, तो ये मिला के 1000 स्कोर्स में से हर स्टेट को वैल्यू दी गई है। अब बात करते हैं दोस्तों कि कैसा लेवल है, क्या है, तो देखो इसको डिवाइड किया गया है लेवल 1 लेवल 2, जिसको बाद में लेवल 1 का इसने कोई ना नाम देकर बाकी इसमें इसने ग्रेड 1 प्लस ग्रेड 1 ग्रेड 2 ग्रेड 3 ग्रेड 4 ग्रेड 5 ग्रेड 6 एंड ग्रेड 7, इस तरह की वैल्यूज को इसने डिफाइन किया गया है। तो कुछ स्टेट्स हैं जिन्होंने 901950 के बीच में स्कोर्स को अचीव किया है, तो वो स्टेट्स हैं अंडमान एंड निकोबार, छत्तीसगढ़, केरला, पंजाब, तमिलनाडु, और वो टोटल वैल्यू इनकी 5। लेवल 3 यानी ग्रेन प्लस में देर आर टोटल नंबर ऑफ 7 स्टेट्स, दादर नगर हवेली, गुजरात, हरियाणा एंड महाराष्ट्र। सिमिलरली आप जब इस चार्ट को देखेंगे तो यू कैन से दैट हाँ, लद्दाख को इन्होंने फर्स्ट टाइम इस बार लेके आए हैं,
तो उसको लेवल 10 दिया गया है, और आगे इम्प्रूवमेंट की मैं बात करूंगा कि 2017-18 2017-18 एंड 2018-19 से हाउ मच इम्प्रूवमेंट दे हैव डन। फ्रेंड्स सी दिस चार्ट वेरी केयरफुली, इफ यू सी देन द स्टेट्स विच हैव स्कोर्ड बिटवीन 905 एंड 950 एंड 851 एंड 900 दे आर हैव सब दिस कलर कोडिंग इन दिस फिगर। इफ यू सी दैट द स्टेट्स लाइक पंजाब हरियाणा देन वेस्टर्न स्टेट्स एंड दिस महाराष्ट्र एंड सम सदर्न स्टेट्स आर कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ ग्रेड 1 एंड ग्रेड 2। यू कैन इजिली रिमेंबर दिस फिगर। एंड इफ यू सी द स्टेट लद्दाख इज टेकन फर्स्ट टाइम सो वी कैन नॉट प्रिडिक्ट एनीथिंग अबाउट दिस लद्दाख, बट द स्टेट्स फ्रॉम नॉर्थन ईस्टर्न स्टेट्स आर कमिंग अंडर 705 एंड 615 कैटेगरी एंड द स्टेट्स द स्कोर 805 एंड 850 इज अचीव बाय द स्टेट द सेंट्रल स्टेट्स लाइक हिमाचल प्रदेश उत्तर प्रदेश वेस्ट बंगाल उड़ीसा एंड दिस कर्नाटका एंड आंध्र प्रदेश एंड द मध्य प्रदेश यू कैन सी है इज नॉट अ वेरी गुड परफॉर्मर। वी कैन से दैट द मध्य प्रदेश एंड दिस वन इज द छत्तीसगढ़ हैज लॉट ऑफ वर्क्स फॉर टू इम्प्रूव देयर ग्रेड इन दिस PGI इंडेक्स। You can remember these data also. The Punjab is the top because he has scored the largest number in this PGI index, performance graded index, and its value is 929. And Chandigarh is also scored 912, and Tamil Nadu is also scored 906. Bottommost states Ladakh and the Meghalaya and the Nagaland. There are some improvement. We will discuss about the improvement in my subsequent slides. If we say that infrastructure and facilities, we can say that the Punjab is top and Delhi. So you can say that Punjab ke schools bahut hi acche maintained hai, well maintained hai because he is providing the best infrastructure facility. And maximum score he has achieved by the Punjab. And in terms of infrastructure, Bihar, Meghalaya and Karnataka are at the bottom position. Bihar is at the bottom position. If we talk about the improvement, we can say that grade plus plus one score is achieved by the five states in 2019 and 20, and in 2017 and 18 there were no any states in this category. And in the grade one plus, the improvement is you can see here 3 to 7 in grade second, 2 to 8 in grade second, in grade second and third there is decrease in the achievement shown by the states. So this is not the decreasement, actually the sum of the states come in this category, so this value is increased or decreased. Okay, aap dekhte hain dosto kuch comparison previous year ke saath. If we will see, there are three states or UTs like Andaman and Nicobar which comes under the grade 1 plus plus category along with the Punjab and Arunachal Pradesh. Andaman and Nicobar Island and the Punjab come under this category 1 plus plus, and Arunachal Pradesh is improve its position up to grade 4. So we can say that they have increased more than 20%. Some 11 states have improved their score by 10%. 10 to 20% and the 10 states have improved their PGI score from 5 to 10%. Some of the state 9 states have improved their score 0.1 to 5%. There are some catch here. There are two states, only two states, namely Madhya Pradesh is in grade 3rd and Chhattisgarh in grade 4 have scored less than 2018 and 19. So the states Chhattisgarh and Madhya Pradesh has lots of work to improve their ranking, and they have degraded their position from their previous ranking which was launched in 2018 and 19. PGI grades, there are some important, there is one important information. One of the UT, Ladakh, has been computed first time in 2019 and 20. You can compare this figure also. If you see this figure 2018 and 19, आपको याद होगा कि जो नीली वाली वैली थी, जो ब्लू कोडिंग थी, वो बहुत अच्छे स्टेट्स के लिए थी. तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि ब्लू कैटेगरी में कई सारे स्टेट्स जो है वो आए हैं,
they have improved their position from this in 2017 and 18 grading to 2019 and 20. There are lots of improvement. This yellow coding is decreasing and this blue coding is increasing. Now, there are some improvement was shown first time in 2019 and 20, which I have told you that 5 states have reached the level 1 and they have scored 901 to 950 up to 2019. So we can in 2019 there was no any state which can achieve this level. We can say that in 2018 and 19 there was no state in second category, but in 2019 and 20 there are 5 states. In PGI 2019 and 20, many states that were not in the top grade have improved their performance significantly and achieved the highest grade. So there are improvement shown by some states, and some examples of this category is like Punjab has improved their position up to grade 1++ in 2019 and 20 from grade 2nd in 2019, and this figure is also achieved by the Tamil Nadu, and he also improved their position up to 1++1 in 2019-20 from his earlier position grade 2nd in 2018 and 19. Andaman Nicobar and Island has also improved its position from grade 4 to grade 1-1 of I++. There are some drawbacks which I will discuss. Still there are 31 state UTs that are in level 3rd, grade 1 or lower this. So they still have considered ground to cover to reach the maximum A grade 1000 points. So friends, this was all from my side. I have discussed each and every point regarding this performing grading index. So friends, thank you and happy learning. Padhte rahiye, mehnat karte rahiye.